अरे ये देखो लाल बूत ये तो हमारे जंगल की तरफ आ रहा है ये तो हमारे बच्चियों को खा जाएगा सबको बताना पड़ेगा कि जंगल में लाल बूत आ गया है अल्यू जान प्यारी है तो जंगल चोड़ कर बाग जाओ यहाँ पर अब लाल बूत आ गया है लाल बूत अरे चिड़ा यहाँ पर न एक लाल बूत आया हुआ है जंगल में जान प्यारी है तो जंगल से बाग जाओ या छुप जाओ तोणी चिडिया जंगल में लाल बूत आ गया है सारे पक्षी बाग रहे है तुम भी यहां से बाग जाना अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो वरना तुम्हें भी खा जाएगा वो लाल बूत यहां पर नीचे चुप जाता हूँ यहां पर कीसे आएगा लाल बूत यहां पर तो वो आहीं नहीं सकता आएगा तो भी मुझे कैसे देखेगा मैं तो चुपा हुआ हूँ इस गुफा में चुप जाता हूँ यहां पर तो लाल बूत नहीं आएगा अगर आ गया तो मेरा भी रंग लाल है और उसका भी लाल मुझे देखी नहीं पाएगा और मेरी जान भी बची रहेगी इस दरक्त के पीछे चुप जाती हूँ कहीं ऐसा नहों कि लाल बूत मुझे देख ले और मुझे खा जाएगा यहां पर तो वो मुझे देखी नहीं पाएगा और में भी बच जाओंगी सुना है जंगल में कोई लाल बूत आया हुआ है उसको तो मैं पकड़ूंगा और चेल में डालूंगा सारे पक्षियों को वो तंग कर रहा है और मेरा पर्मोशन भी हो जाएगा जैसे ही उसको पकड़ूंगा तो अच्छा तो तुम ही हो लाल बूत जो पक्षियों को डरा रहे हो आज तुम बाग कर कहां जाओगे आज तो मैं तुम्हें नहीं चोरूंगा और तुम्हें ले जाकर जेल में डाल दूंगा बहुत तंग किया है तुमने पक्षियों को अरे कालू कवे मैं नहीं हूँ भूत अरे मैं तो घर को पेंट कर रहा था और बाल्ठी में गिर गया तुम्हें मैं भूत लगता हूँ हां बोलो इसका मतलब किता ने जंगल में जूठी घबर पिलाई और सारे पक्षियों को तंग कर दिया आज ही मैं जाता हूँ और उस को जूठी अफ़ाख फेलाने के जुरूम में गिरिफतार करके जेल में डालूंगा अरे चिडिया तुमने सुना कि गिताने जूठी कपर पहलाई थी कोई लाल बूत नहीं है इस जंगल में कोई लाल बूत वैसे ही हम डल रहे थे लाल बूत का नाम सुनकर हम इसी जंगल म रहेंगे वो भी बड़े ही सुकून से मैं अभी जाता हूँ और उस गिता के बच्चे को पकड़ कर लाऊंगा और उसे जेल में ले जाकर भन करूंगा अफ़ावे अफ़ाये पहला रहा था जूटी जूटी इस चंगल में अब उसकों में नहीं जोरूंगा अरे उल्लू तुमने सुना कि गिता ने जूटी कबर पेलाई थी हम सारे पक्षीतों वैसे ही ड़े हुए थे कि जंगल में लाल बूत आ गया है कोई बूत बूत नहीं हम सब तो खामखा में ही ड़ रहे थे उल्लू हाँ चलो गिता तुम्हें अभी ले जाता हूँ और जेल में बंद कर देता हूँ बहुत परिशान किया हुआ है तुमने पक्षियों को